20th of August at 4 PM onwards, we are assembling through this modern method of getting together and learning from each other. Yes, I would also be learning from you as much as you would be learning from me. How I would be learning? I would be learning by your questions, what you have in your mind. So you have privilege to ask questions as much as you want. And by now you are aware about the topic of how we can live energetically. Now, who among us would not like to live energetically? First, before we go ahead on this topic, think about which person in your world around you, in the society around you, in the social circle, in the friend circle, in your relative circle, which person you feel attracted to? Not necessarily those who are very handsome or those who are very beautiful in looks, maybe at times, but much more than that, you get attracted to people who have something beyond their external beauty of their faces, of their features, or their figures. You get attracted to something which very often you find it difficult to describe. And that attraction is largely their energy value or their energy level. You get attracted to someone who is full of energy, who has his behavior brimming with confidence, brimming with energy. And you find that you're getting attracted, you're getting charmed by his or her behavior. And very often you have found they may not be necessarily very handsome, very good looking people, or very beautiful people. And this is exactly the benefit of, this is where the magic of being energetic lies. And each one of you is capable of bringing that magic into your personality. So far you have thought that drinking a particular drink, little in the market, marketed with a lot of gimmicks about that this is an energy drink. Very often even the aerated drinks, they also market that you drink this particular drink and you get energy. Or at times you think a particular tablet or a particular capsule would bring you energy. Or you think that glucose or glucose mixed with water would bring you energy. All this may be pushed by certain vested interest people who have business, who play on the ignorance of people. Now, these kind of energy being provided by food items or drink items, they're very, very temporary. In fact, very often they don't work. They may make the manufacturer richer, not you with more energy. So where lies the source of energy? So I'm very eager to learn from you what is going on in your mind. You are free to ask questions to me. You can ask as many as questions. Be specific about what you want to know. And Vishali has asked me the question, can energy level be increased by taking vitamins or mineral capsules? Whole lot of pharma industry, almost every company, office, name, say, they have been manufacturing vitamins and minerals since long. Nothing wrong with that. But is it true that vitamins or minerals bring energy? A little fallacy is there. जो लोग बीमार हैं, जो लोग सिक हैं, जिनके अंदर विटामिन्स की कमी है, जिनका विटामिन लेवल लो है, जिनके अंदर इन्फेक्शन है, जिनके डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉपर्ली काम नहीं कर रहा है, उनके लिए विटामिन्स लेना ठीक है। लेकिन अगर हम इस बिलीव में विटामिन्स लेना चाहें कि उससे हमें एनर्जी मिलेगी, तो शायद ये सही नहीं है और साइंटिफिक नहीं है। आप लेना चाहें ले सकते हैं, मगर विटामिन्स आपको एनर्जी नहीं देते। एनर्जी के और बहुत सारे सोर्सेज हैं। इनफैक्ट एनर्जी के इतने सारे सोर्सेज हैं जो आपको शायद पूरी तरह पता नहीं है, और उससे ज्यादा जो नहीं पता है वो ये है कि एनर्जी तो आपके पास बहुत सारी आती है, आप उस एनर्जी को वेस्ट करते हैं। यू हैव ह्यूज लॉट ऑफ रिसोर्सेज फॉर द एनर्जी एंड यू आर फुल ऑफ एनर्जी, बट यू अलाउ इट टू गेट ड्रेन्ड अवे। आई वुड एक्सप्लेन टू यू व्हाई, व्हाट डू आई मीन बाय दिस, हाउ डू यू अलाउ एनर्जी टू बी ड्रेन्ड बाय। नेक्स्ट क्वेश्चन पर्सन हैज आस्क्ड मी अबाउट दैट, कैन वाटर ब्रिंग मोर एनर्जी। काफी लोगों को ये बात है कि हम पानी ज्यादा पियेंगे तो हमें एनर्जी आ जाएगी, तो हम इस बात को क्लैरिफाई कर दें, पानी में कोई एनर्जी नहीं होती। अपने आप पानी में कोई एनर्जी नहीं होती, आप कितना पानी पिए। हाँ, पानी की कमी होने की वजह से आपका एनर्जी लेवल कम हो जाता है। अगर आप डिहाइड्रेटेड हैं, अगर आपके अंदर पानी की सफिशियंट मात्रा शरीर में नहीं जा रही है, तो आपका एनर्जी लेवल कम हो जाएगा। आपने देखा है कभी कभी लोग व्रत रखते हैं, फास्ट रखते हैं पूरे दिन का, और वो लोग जो बिल्कुल भी खाना नहीं खाते या वो लोग जो बिल्कुल पानी भी नहीं पीते, वो कितने थके हुए या कमजोर नजर आते हैं।
उनकी बात क्योंकि वो फास्ट रखते हैं, लेकिन और हजारों लोग सोसाइटी में जो कहने को फास्ट नहीं रखते लेकिन जो खाना वो खाते हैं उसमें समुचित पानी नहीं होता। बहुत छोटी सी मगर बहुत मीनिंगफुल और बहुत इंटरेस्टिंग बात यह आपको जानकर ताजुब होगा कि हम सब लोग जो खाना खाते हैं ना, वो हमारा खाना हमें बीमार बनाने के लिए काफी हद तक जिम्मेदार है, इसलिए हम लोग थके होते हैं। आप कभी किसी डॉक्टर के क्लिनिक पर जाकर, फैमिली डॉक्टर क्लिनिक पर जाकर देखिए तो आपको आधे से ज्यादा लोग मिलेंगे जिनको चाहिए कुछ ताकत की दवाई, जिनको चाहिए कुछ भी कम इंजेक्शन, जिनको चाहिए कुछ टॉनिक चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि उनको लगता है कि वो थके हुए, उनके पास एनर्जी नहीं है, जबकि उन्हें नहीं पता कि एनर्जी का वो खुद सही तरीके से कनेक्ट नहीं हो रहे। हमारा और आपका जो खाना है उसमें बेयरली 15% to 20% वाटर रिच फूड होता है। यस, जो खाना अगर हम वेट करें कि अगर मैं खाना, मान लीजिए 1 किलो खाना हमारे शरीर में गया तो उसमें शायद 150 मिलीलीटर या 200 मिलीलीटर खाली उसमें पानी होगा। जो हमें चाहिए और जिससे हमें एनर्जी आनी है वो क्या है? जो हमारा फूड 70% या 75% वाटर रिच होगा, जो हमारा फूड 70% से 75% वाटर रिच होगा, तब हमारे अंदर हेल्थ आएगी, तब हमारे अंदर एनर्जी आएगी, तब हमारी मेटाबॉलिज्म सही तरह काम करेगी। और हमारे फूड में खाली 15% 20% वाटर होगा तो हम डिहाइड्रेटेड भी होंगे, हमारी सेल्स को समुचित पानी नहीं मिलेगा और बहुत सारी बीमारी होने के लिए हम उसके आधार पर पहुंच जाएंगे। तो पानी की बात, एक बात हमने आपको क्लियर कर दी। अगला सवाल पूछा है कि मेरे थॉट्स क्या मुझे मदद कर सकते हैं एनर्जेटिक होने के लिए। डॉक्टरवाला से महिला है, इनका नाम रश्मि है, इन्होंने पूछा है कि क्या हम थॉट्स से कर सकते हैं। यस, वेरी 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 गुड क्वेश्चन यू आस्क अबाउट। इनफैक्ट दिस इज द आर्मी ऑफ लाइफ कि हम खुद अपनी एनर्जी को दें। आप जब सुनेंगे तो आपको ताजुब हुआ कि आप खुद, आप कितने भी एजुकेटेड हैं, आप कितने भी इंटेलिजेंट हैं, आप कितने भी एजेड हैं और आप कितने भी एक्सपीरियंस हैं, उस सब के बावजूद मैं अपने से शुरू करके कह सकता हूं कि अगर मैं हूं तो मेरा दिमाग है, और मेरा दिमाग है तो मेरे दिमाग के अंदर थॉट्स हैं, और जो मेरे दिमाग के अंदर थॉट्स हैं क्या वो सब मेरे थॉट्स हैं? क्या उन थॉट्स पर मेरा कंट्रोल है? अक्सर देखा गया है कि वो थॉट्स मेरे नहीं है और ना ही उन थॉट्स पर मेरा कंट्रोल है, मगर वो थॉट्स मेरे दिमाग में बिना मेरे कंट्रोल के आते हैं और बिना मेरे कंट्रोल के वहां पर क्याओस करते हैं, कंफ्यूजन करते हैं, वार लाइक सिचुएशन बनाते हैं, और वो थॉट्स आपस में लड़ते हैं और उस लड़ने में इतनी एनर्जी वेस्ट जाती है मेरी कि अक्सर देखा है लोग जो है थके हुए रहते हैं। Haven't you noticed that why people have need to smoke every now and then? उससे लगता है कि उन्हें एनर्जी आएगी। बहुत सारे लोग बोलते हैं चाय पियेंगे हर आधे घंटे पर, एक घंटे पर चाय पियेंगे। बहुत सारे लोग बहुत सारी ड्रग्स लेना चाहते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं हम थक गए, चलो भाई हमको बियर चाहिए, उससे हमें एनर्जी आएगी। ये सब लोगों ने अपने अपने चुस्ले बना रखे हैं। वो कभी ये जानने की कोशिश नहीं करते कि उनके दिमाग में जो जद्दोजहद चल रही है, जो युद्ध चल रहा है, किसके बीच में? उनके अपने थॉट्स के बीच में। मैं आपको एक छोटी सी जामे की तरह बताता हूँ। ये मेरा राइट हैंड है, ये मेरा लेफ्ट हैंड है, मेरे ही है दोनों हाथ। अब मैं इस हाथ को, इस हाथ को, इसको पुश करूं, इस हाथ, ये हाथ इसको पुश करे, और मैं इसको पुश करूं, ये इसको पुश करे, तो ये दोनों हाथ एक दूसरे को पुश करें, तो क्या होगा? अगर ये मैं दिखाने के लिए कर रहा हूँ, मजाक में कर रहा हूँ, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन ये गेम अगर चलता रहे 10 मिनट तक ये गेम चलता रहे, 10 मिनट के बाद क्या होगा? मैं थक जाऊंगा, क्योंकि मैं ये हाथ इसको पुश कर रहा है, ये हाथ इसको पुश कर रहा है, दोनों हाथ एक ही के हैं, मगर मैं थक जाऊंगा। क्यों थक जाऊंगा? क्योंकि इस कैओस में, इस कंफ्लिक्ट में मेरी एनर्जी ड्रेन हो रही है। एग्जैक्टली, हम सब लोगों की हालत ऐसी ही है, हमारे दिमाग में बहुत सारे थॉट्स हैं और हमारे माइंड की एक खासियत है, एक प्रवृत्ति है, उसकी स्पेशल काम करने का तरीका है कि उसको आपस में थॉट्स में कंफ्लिक्ट होना है। और एक और बात जो आपको जाननी चाहिए, हम सिर्फ अपने ही थॉट्स की वजह से परेशान नहीं है, हम उन थॉट्स की वजह से भी अक्सर परेशान होते हैं जो औरों के दिमाग पे चलते हैं, जो और लोग सोचते हैं, चाहे वो हमारे बारे में सोचते हैं, चाहे वो औरों के बारे में सोचते हैं, उनके थॉट्स के बारे में भी हम सोचते रहते हैं कि वो लोग क्या सोचते हैं। मैं एक छोटी सी एग्जाम्पल आपको देता हूँ। कल्पना करिए कि अगर एक आप मोटरसाइकिल पर जा रहे हैं यहाँ से पुणे, तो आप हल्की मोटरसाइकिल पर कितना जल्दी पहुंच जाएंगे? आप अगर 800 माइल की कार में जाएंगे तो कितना जल्दी पहुंच जाएंगे? और अगर एक मिनी बस में जाएंगे जिसमें 10 लोग बैठे हैं तो आप कितने दिन में पहुंचेंगे? और अगर उस बस में 20 लोग बैठेंगे तो कितना दूर पहुंचेंगे? तो यानी कि जितना लाइट होगी व्हीकल आप उतना फास्ट पहुंचेंगे, और जितनी व्हीकल हैवी होगी
आप उतना देर में पहुंचेंगे। तो हमारे दिमाग की भी तो यही कैफियत है ना कि हम लोग अपने थॉट से इतने हैवी हैं, हैवी यानी कि भारी, और हम भरे हुए और भारी, तो हमारी काम करने की कैपेसिटी, हमारी सोचने की कैपेसिटी, हमारे जीतने की क्षमता, जीने की क्षमता, हमारी खुश रहने की क्षमता, हमारा एनर्जी लेवल ड्रेन होता रहता है। अगला क्वेश्चन पूछा है फोर बंगलो से, डू पीपल फील मोर एनर्जेटिक विद पीपल अराउंड कंपेयर टू बीइंग अलोन? यस, दोनों ही चीजों का रोल है। ये तो हम सोचते हैं कि हमारे मन के कुछ विचार, अगर हम अकेले होते तो हमको लगता है हम अकेले हैं, अब हम बोर हो रहे हैं, जरूरी है कभी कभी अकेला होना। हम लोगों के साथ होते हैं तो कुछ लोग बोलते हैं हम लोगों के साथ बोर होते हैं, हमें अकेलापन अच्छा लगता है, उनको लगता है लोगों से डर लगता है। दोनों चीजों में बैलेंस होना जरूरी है। बाय लार्ज हम लोग ह्यूमन बीइंग सोशल एनिमल है, वी बिलोंग टू द सोसाइटी, वी बिलोंग टू द पीपल, वी बिलोंग टू द रिलेटिव्स, वी बिलोंग टू द फ्रेंड्स एंड वी नीड टू बिलोंग टू देम, बट वो हमारी जिंदगी का एक पोल है। और दूसरा पोल है हमारी जिंदगी का, जब हम अपनी कंपनी में हो, अपने अकेलेपन में हो, अपनी कंपनी एंजॉय करें, तो एक ये पोल है और एक ये पोल है। अगर इन दोनों पोल के बीच में लाइफ रहेगी तो जैसा आपने सुना है ये पोल नॉर्थ पोल साउथ पोल, जो आपने सुना है पॉजिटिव एंड नेगेटिव है, आपने सुना है इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, तब तक हमारे अंदर एनर्जी रहेगी। एनर्जी किन लोगों के अंदर खत्म हो जाती है? जो लोग एक ही पोल पर टक जाते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो इतना ज्यादा लोगों के साथ रहते हैं कि वो बिल्कुल अपने साथ अकेलेपन में कनेक्ट नहीं हो पाते, वो लोनलीनेस अपने एंजॉय नहीं कर पाते। बहुत सारे लोगों को डर लगता है कि मैं अकेला मुझे घबराहट होगी, मैं अकेला तो मैं अपने को कमजोर महसूस करूंगा, लोगों के साथ रहूंगा। बहुत सारे लोग बहुत सारी क्लब ज्वाइन करते हैं, बहुत सारे लोग मॉल्स में जाते हैं, बिना खान के भी जाते हैं, बहुत सारे लोग जाके पिक्चर में बैठ जाते हैं, मेरी पिक्चर में इंटरेस्ट आ रहा नहीं आ रहा, लेकिन उनको भीड़ में सेफ्टी महसूस होती है। और ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो अकेलेपन को एंजॉय करते हैं, उनको लोग पसंद नहीं, मगर ये दोनों ही पोल एनर्जी ड्रेन करते हैं, जरूरी है कि थोड़ा सा बैलेंसिंग हो। अगला क्वेश्चन पूछा है विक्रम ने कि दिस डेज व्हाई वी सी सो मेनी पीपल फीलिंग लो ऑन एनर्जी? ऐसा है कि दिस डेज ये प्रॉब्लम ज्यादा सामने आ रही है, वैसे तो प्रॉब्लम हमेशा से रही थी, आजकल ये ज्यादा सामने आ रही है, क्योंकि शायद हम लोग अपनी जिंदगी से ज्यादा दूसरों की जिंदगी के बारे में ज्यादा इंटरेस्टेड है। हम लोग जितना टीवी देखते हैं, हम लोग जितने मोबाइल पर जाते हैं, हम जितने सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं, हमारे पर जितने व्हाट्सएप के फॉरवर्ड आते हैं, हम जितना इंस्टाग्राम देखते हैं, हम जितनी फेसबुक पर जाते हैं, उतना हम दूसरों की लाइफ में क्या हो रहा है, वो कौन से कपड़े पहन रहे हैं, वो कौन सी कार चला रहे हैं, वो कौन से कंट्री में घूमने गए हैं, वो कौन से रेस्ट में गए, हम इससे ज्यादा परेशान होते हैं। तो हमारा अपना जो इंटरेस्ट है वो लाइफ का, हमारी लाइफ का सेंटर हमारे अंदर से खिसक कर दूसरों पर चला गया है। अजीब सी बात है ना, आप अगर हाईवे पर गाड़ी चला रहे हो और आप अपनी गाड़ी के स्टीयरिंग पर बैठे हो और आपको अपनी गाड़ी का स्टीयरिंग कंट्रोल करना है अपनी गाड़ी चलाने के लिए, और आप अपनी गाड़ी को ना चलाएं और आप बाजू वाले को बोले तुम राइट टर्न करो, लेफ्ट टर्न करो, गियर बदलो, तो आपकी गाड़ी का क्या होगा? एक्सीडेंट होगा ना। ऐसे ही एक नया ट्रेंड हो गया है, एक नया वर्ड है ट्रेंड, आजकल काफी लोग कॉमनली बोलते हैं, जैसे कि आपके ट्विटर पर ट्रेंड होता है, एक ट्रेंड है कि हमें अपनी लाइफ के बारे में क्या करना है उससे मतलब नहीं है, हम दूसरों की लाइफ के बारे में क्या हो रहा है हम उसमें ज्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। मुक्ता ने एक सवाल पूछा है सरण बंदोस से, आर सम पीपल जेनेटिकली लो एनर्जी? शायद नहीं। हम कोई भी बात को जब समझ नहीं पाते, उसे सुलझा नहीं पाते, उसे डिमिस्टिफाई नहीं कर पाते, तो हम एक ब्रैकेट में डाल देते हैं, कंपार्टमेंट में डाल देते हैं जेनेटिकली। जरूरी नहीं है, बहुत सारे लोगों के फादर सिगरेट पीते थे, उनके लड़के भी सिगरेट पी, ये कहते हैं हमारे तो खानदान में लोग सिगरेट पीते हैं, बिल्कुल जरूरी नहीं, कोई जेनेटिक नहीं। बहुत सारे लोगों के फादर धोती और कुर्ता पहनते थे, वो लोग अब ट्राउजर और शर्ट पहनते हैं, कोई जेनेटिक नहीं है। बहुत सारे लोगों की आदत फोर्स की कुछ और तरह की होती थी खाने की, अब लोग नए तरह से खाना खाते हैं, वो भी जरूरी नहीं है। आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताएं, जो नई रिसर्चेज हो रही है उसमें पता है आपको कि जेनेटिक जो कंस्टिट्यूशन या कंपोजिशन होता था उसके बारे में भी रिसर्च करके पता चला है कि आप मेडिटेशन के जरिए अपने जेनेटिक स्ट्रक्चर को भी काफी हद तक बदल सकते हैं। ये बात उन लोगों के लिए, एनर्जी लेवल के बारे में नहीं, उन लोगों के लिए जिनके मन में क्रांति है कि मेरे फादर को कैंसर हुआ था तो मुझे भी हो जाएगा, ये मेरे फादर को हार्ट डिजीज था मुझे भी होगा ही होगा, ये मेरी मदर को ऐसा था तो मुझे भी होगा होगा, नहीं, आप बहुत कुछ हद तक अपनी लाइफ को अपने कंट्रोल में ला सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि इज द फूड द मेन सोर्स ऑफ एनर्जी? यस, वेरी वेरी वेल, वेरी गुड आंसर अबाउट इट। Food is the main source of energy. There's nothing doubtful about it.
But food is not the only source of energy. Food is the source of energy for this body. But how we drive it, how we make use of this energy. ठीक है, अगर हम एक कार की एग्जांपल ले लें, तो कार कैसे चलती है? Yes, पेट्रोल से चलती है, इसमें कोई डाउट ही नहीं. अगर हम पेट्रोल नहीं डालेंगे, ये पेट्रोल बहुत कम डालेंगे, तो कार नहीं चलेगी. मगर क्या पेट्रोल कार को चलाता है? नहीं. कार में कितना भी पेट्रोल भर दे, चलाता कौन है? बैठने वाला जो होश में होगा, बैठने वाला जिसको डायरेक्शन क्लियर होगा, बैठने वाला जिसको गाड़ी चलानी सही आती होगी, और बैठने वाला जो सेफली अपनी गाड़ी को भी बचाते हुए और दूसरों की गाड़ी को भी बचाते हुए ड्राइव करेगा, रोड के सारे ट्रैफिक का ख्याल रखते हुए, सारे ट्रैफिक रूल्स का ख्याल करते हुए. तो हम ये कहें कि पेट्रोल गाड़ी चला रहा है? नहीं. ठीक उसी तरह हम कहें खाना हमारा एनर्जी का मेन सोर्स है, शायद पूरा सच नहीं है. सच है, लेकिन बड़े सच का छोटा टुकड़ा सच है. खाना मेन सोर्स ऑफ एनर्जी है बॉडी के लिए, लेकिन खाना तो सभी लोग खाते हैं, फिर सारे लोग एनर्जेटिक क्यों नहीं होते? आपने बच्चों को भी तो देखा है ना, सारे बच्चे कितने एनर्जेटिक होते हैं. हम सब बड़ी उम्र के लोग बच्चों के साथ खेलना चाहते हैं, हम बच्चों के साथ हंसना चाहते हैं, बच्चों के साथ बॉल खेलना चाहते हैं, क्योंकि उनके साथ बात करके, उनके साथ खेलकर, उनको ऑब्जर्व करके हमें एनर्जी मिलती है. क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि उनके पास कितनी एनर्जी है, उनके पास एनर्जी इतनी ज्यादा कहां से होती है. और हम सब लोग उनसे कई गुना ज्यादा बड़ी उम्र के, हम उनसे कहीं ज्यादा पढ़े लिखे हैं, हमने कहीं ज्यादा दुनिया देखी है, हमने कहीं ज्यादा ज्ञान अर्जित किया है. हमारी एनर्जी इतनी कम क्यों होती है? हम क्यों इतने बॉम्बे की भाषा में लोग बोलते हैं थकेले हैं, मरेले हैं. बॉम्बे के बाहर के जो लोग हैं उनको शायद ये भाषा समझने में दिक्कत होगी. यहाँ एक पॉपुलरली कहा जाता है थकेले हैं, मरेले हैं. क्यों हम थकेले मरेले गिरेले? क्योंकि ये जो दिमाग है ना, ये भारी है. हमने जो कुछ जाना है, जो कुछ सुना है, जो कुछ पढ़ा है, जो कुछ समझा है, वो एक बोझ की तरह हमेशा लेकर चलते हैं, और उस बोझ की वजह से हमारा एनर्जी लेवल लो रहता है. मैं आपसे जिस तरीके से बात कर रहा हूँ पिछले 10-12-15 मिनट से, मैं अगर आपसे उसको इस तरह बात करूँ धीमे धीमे और धीमे आराम से बात करूँ, मेरी आवाज भी ना निकले, तो आप क्या सोचेंगे मेरे बारे में? कि या तो इंसान बीमार है, या इंसान की एज इतनी ज्यादा हो गई है कि इससे बैठा भी नहीं जा रहा, बोला भी नहीं जा रहा. और अगर मैं पूरे समय अपने दिमाग के बारे में सोचता रहूं कि मुझे क्या पता है और मुझे कितना आता है और मेरी उम्र क्या है, तो मैं मेरी एनर्जी लेवल कम हो जाएगा. तो बच्चों में और हम लोगों में ये खास फर्क है. इसलिए कहा जाता है कि चाइल्ड इज अ फादर ऑफ द एडल्ट पर्सन, क्योंकि बच्चों के पास ओरिजिनल सोर्स ऑफ एनर्जी है. वो इस मोमेंट में रहते हैं, इस पल में रहते हैं, इस क्षण में रहते हैं. इस प्रेजेंट मोमेंट के बारे में मैं आपको 2 मिनट के बाद बताऊंगा. एक 2-3 और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ रहे हैं, वो मैं आपको बताता हूँ. पूर्णिमा ने पूछा है कि इस रिलीजियस एक्टिविटी लाइक प्रेयर गिव अस एनर्जी. यस, आप उसको रिलीजियस एक्टिविटी कहना चाहें, आप उसको कोई भी एक्टिविटी कहना चाहें, चाहे वो एक्सरसाइज हो, चाहे वो रिलीजियस एक्टिविटी हो, चाहे वो प्रेयर हो, चाहे वो चैंटिंग हो, चाहे किसी तरह का कीर्तन हो, चाहे लोगों के साथ बैठकर किसी तरह का सत्संग हो, जो भी चीजें आपके अंदर एक बैलेंस लाने में, बैलेंस लाने में मदद कर सकती हैं, वो आपके अंदर एनर्जी जनरेट कर सकती है. इस बैलेंस को मैं क्यों आपको बताना चाह रहा हूं? सिंपल सी बात, पूरा ब्रह्मांड, आपने ब्रह्मांड वर्ड सुना है, पूरा कॉस्मोस, पूरा यूनिवर्स, जिसमें हमारी धरती, धरती के चारों तरफ एटमॉस्फेयर भी, और जो जो जहां जहां जैसे जैसे कॉस्मोस है, वो पूरा एक एनर्जी का ओशियन है, एनर्जी. और उसमें न जाने कितने लाखों, नहीं करोड़ों, नहीं अरबों, न जाने कितने उससे भी आगे के लोगों की, उसमें लाइव बीइंग है, लाइव बीइंग, लिविंग बीइंग, फिश भी है, बर्ड्स भी हैं, आप भी हैं, मैं भी हूं, और हम भी एनर्जी का बंडल है. और वो पूरी यूनिवर्सल एनर्जी हमारी एनर्जी सिस्टम को कॉन्स्टेंटली नरिश करने को तैयार है, कॉन्स्टेंटली हमें नरिश करने को, नर्चर करने को तैयार है, और हमें एनर्जेटिक रखने को तैयार है. फिर प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम हम उससे कनेक्ट नहीं होते. ठीक वैसे ही आपके हाथ में मोबाइल होता है, आप मोबाइल को ऑफ करके बैठिए, आपके पास किसी का ना फोन आएगा ना मैसेज आएगा. आप मोबाइल को स्विच ऑन कर दीजिए तो आपके पास लोगों के फोन भी आ सकते हैं और आपके पास मैसेज भी आ सकते हैं, और आप भी लोगों से कनेक्ट हो सकते हैं, फोन कर सकते हैं, लेकिन आपने मोबाइल बंद किया हुआ है. यह आपके मोबाइल की बैटरी का काम है. दोनों हालत में आप उस पूरे मीडियम से प्रैक्टिकली डिस्कनेक्टेड हैं. वो मीडियम भी वही है, आपके आप भी यही हैं, आप मरे नहीं हैं, जिंदा हैं.
आपका मोबाइल ही मना नहीं है लेकिन आप दुनिया से डिसकनेक्टेड हैं। इस छोटी सी एग्जाम्पल को याद रखिए कि पूरी यूनिवर्सल एनर्जी आपको हर क्षण हर पल नरिश करने को, एनर्जाइज करने को तैयार है। बच्चों के केस में वो तो रोकते नहीं है, वो तो खुश होते ही, एक बॉल भी गिर जाएगी तो उसके लिए ताली बजाएंगे, ताली तो जाके वो खुश होंगे, मगर हम लोग नहीं। तो क्या हो गया, बॉल गिर गई, ऐसे क्यों खुश होंगे? बच्चों के केस में एक बर्ड भी यहाँ से गुजर जाएगी तो बर्ड को देख के वो खुश होकर कई ताली मारेंगे, हम लोग कहेंगे ठीक है बर्ड गई। तो बच्चे उस पूरी यूनिवर्सल एनर्जी को अपने अंदर से पास करने के लिए एक कंड्यूट बन जाते हैं, एक फ्लो में आ जाते हैं और हम लोग उस फ्लो में ऑब्स्ट्रक्शन बन जाते हैं। तो हमारा जो ये वेट है ना हमारे होने का, मैं जानता हूं, मुझे पता है, मेरी ये उम्र है, मेरी ये नॉलेज है, मेरे ये स्ट्रक्चर है, मेरा ये डिग्री है, ये सारी चीजें ही तो हमारे एनर्जी के फ्लो में सबसे बड़ी रुकावट है। तो जब भी हम किसी भी स्पिरिचुअल एक्टिविटी में, रिलीजियस एक्टिविटी में, चाहे वो चैंटिंग हो, किसी भी तरह का मेडिटेशन हो, सही तरह का मेडिटेशन, क्योंकि मार्केट में, यस मार्केट में बहुत सारी चीजें प्रमोट की जा रही हैं, मार्केट की जा रही हैं, सेल की जा रही हैं मेडिटेशन का नाम लेकर, और उन लोगों ने कुछ लोगों ने ब्रांडिंग कर दी है, ये मेडिटेशन तुमको हमारे पास ही आकर सीखना पड़ेगा, कहीं और नहीं सीख सकते, ये सारा एक काउंसलिंग में। तो अगर सही प्रैक्टिसेस हैं और सही स्पिरिचुअल या रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं तो वो भी आपको एनर्जाइज करती है, क्योंकि वो आपको अपने अंदर गहराई में बेवजह डूबने से, उन थॉट्स की सागर में डूबने से आपको बाहर निकालती है, इस तरह आपको मदद मिलती है। अगला क्वेश्चन संगीत ने पूछा है, व्हाई स्पोर्ट्समैन हैव हाई लेवल ऑफ एनर्जी? यस, वेरी वेरी सिंपल आंसर, वी ऑल लुक अप टू द स्पोर्ट्समैन। हम लोग क्यों क्रिकेट मैच देखना चाहते हैं? हम लोग क्यों फुटबॉल के मैच देखने के लिए, अभी रिसेंटली जब हुआ था वर्ल्ड कप का, या रिसेंटली जब जब आईपीएल होता है तो सारी दुनिया प्रैक्टिकली रुक जाती है, सब लोग टीवी के स्क्रीन के आगे जुड़ जाते हैं, सब लोग सब कुछ भूल कर टीवी के आगे देखने लगते हैं, सब लोग उन दोनों पिक्चर हॉल खाली हो जाते हैं, उन दोनों रेस्टोरेंट खाली हो जाते हैं, क्या खास बात है? हम उन 11 स्पोर्ट्समैन को जो फील्ड पर होते हैं उनको देखने के लिए, फुटबॉल टीम के जो प्लेयर्स हो उनको देखने के लिए सब कुछ भूल जाते हैं, कुछ तो खास बात है। खास बात सिंपली ये है कि स्पोर्ट्समैन जहां होते हैं वो टोटली वहां होते हैं। स्पोर्ट्समैन की एक खास बात ये है कि वो जहां होते हैं वहां टोटली 100% वहां होते हैं, उनका शरीर भी, उनका दिमाग भी। आप सबने बॉडी माइंड एक्सरसाइज के बारे में सुना है, आप सबने बॉडी माइंड मेडिसिन के बारे में सुना है। तो हमारी बॉडी और हमारी माइंड कंजुगेटी में है, अलग नहीं है। स्पोर्ट्समैन की क्या खासियत है? वो हमेशा जब फील्ड पर है, जो अपने एक्शन में है, तो वो टोटली एक एक मोमेंट टोटली उसमें है। तो हमें उसको देख कर लगता है वाओ, ही इज द लाइव एग्जाम्पल ऑफ अबंडेंस ऑफ एनर्जी। हम खुद उतनी एनर्जी नहीं ला पाते तो हमें उसको देखने की चाह करती। आपने ये देखा कई बार कुछ एक्टर्स लोग जो स्क्रीन पर एक्ट करते हैं, पिक्चर में एक्ट करते हैं, टीवी में एक्ट करते हैं, तो उनके एक्शन के सीन को क्या कहते हैं? वाओ व्हाट एन एक्टिंग। क्यों कहते हैं और क्यों उस आर्टिस्ट को कहते हैं, सारे आर्टिस्ट को नहीं कहते, क्योंकि वो टोटली उस रोल में इस हद तक चला जाता है कि वो भूल जाता है कि वो कौन है। तो जब भी हम कुछ भी ऐसा करेंगे, चाहे स्पोर्ट्स की एक्टिविटी हो, कोई और एक्टिविटी हो, जिसमें हम टोटली अपने आप को लूज कर देंगे, तब ऐसा होगा। व्हाई पीपल फील लेथार्जिक एवरी डे? क्योंकि लोग जीते कम है, आने वाले कल के बारे में सोचते जा रहे हैं। लोग जीते कम है, गुजरे हुए कल के बारे में रिग्रेट ज्यादा करते हैं, क्योंकि लोग आज में कल जीते हैं और लोग हमेशा अगले महीने क्या होगा, अगले साल क्या होगा, इनकम होगी नहीं होगी, मैं बीमार तो नहीं पड़ जाऊंगा, मेरी वाइफ मुझे छोड़ तो नहीं देगी, मेरी शादी होगी नहीं होगी, या मैंने इससे शादी करके गलती तो नहीं की, या मैंने वहां जॉब किया होता। हम सब लोग आज में होने की बजाय हम फ्यूचर में या पास्ट में रहते हैं, इसकी वजह से तकलीफ होती है। उस लोगों ने पूछा चाय के बारे में, चाय एनर्जी देती है। हाँ, आपको पता है एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग थी कि 1940s से पहले हिंदुस्तान में चाय नहीं पी जाती थी। पूछिएगा अपने ग्रैंडफादर से, अगर लाइफ हो, पूछिएगा उन लोगों से, 1940 से पहले चाय नहीं थी, और चाय को ब्रिटिश कंपनी ने हिंदुस्तान में, इंडिया में चौराहे पर खड़े होकर फ्री में लोगों को बुला बुला के चाय बेची जाती थी, फ्री में दी जाती थी कि आओ बैठो, आओ इधर आओ, चाय पियो। तो क्या मतलब है कि 1940 से पहले हमारी कंट्री में लोग एनर्जेटिक नहीं थे क्या? नहीं, चाय को इंट्रोड्यूस किया गया इस तरह की, चाय पीने से एनर्जी आती है, फिर उसके हेड बनाई गई, ये वाली ब्रांड पीने से आपको बहुत एनर्जी मिलेगी। हकीकत में ऐसा कुछ नहीं है, ये सब हमने साइकोलॉजिकल परसेप्शन डेवलप कर लिए, किसी को चाय से, किसी को सिगरेट से, किसी को तम्बाकू से, किसी को कुछ चीज से, उतने समय के लिए हम
अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करते हैं, रिलैक्स महसूस करते हैं, वो लगता है एनर्जी है। लोग आपने कभी देखा है, लोग कहते हैं चाय पर आना तो खाली चाय की प्याली पकड़ा देते हैं, नहीं बैठ के बात करते, चाय पर आने का मतलब है साथ बैठेंगे बात करेंगे। तो वो जो बात करना है, बैठना है, रुक जाना है थोड़े समय के लिए। रुक जाना मतलब क्या कि आपकी जो हेक्टिक स्पीड है लाइफ की, सोचने की, बिजी रहने की, परेशान रहने की, उससे डिसएंगेज हो जाना, वो आपको एनर्जी देता है। अगला सवाल पूछा गया है कि क्या हम कुछ चीजें सीख कर अपने खाने की हैबिट्स में इजीली चेंजेस ला सकते हैं? यस, ला सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। आपके पास, आपको पता है कि आप पूरे पूरे धरती के इतिहास में सबसे लकी इंसान हैं। कैसे? आज आपके पास नॉलेज के वो सोर्सेज हैं जो ह्यूमन सिविलाइजेशन में लोगों को कभी नहीं थे। आज आप रात को 2 बजे भी जानना चाहें, जो सवाल आप मुझसे पूछ रहे हैं, आप रात को 2 बजे भी अगर नींद में जानना चाहें कि मुझे क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, आपको सारे जवाब मिल जाएंगे। फूड के बारे में एक बात सिंपल आपको बता दें जो आपको बहुत सिंपल लगेगी और बहुत इजीली एप्लीकेबल लगेगी, वो खाना जो नेचर से जुड़ा हुआ हो। हमारे खाने का मेजर कंपोनेंट जो नेचर से जुड़ा हुआ हो, वो खाना हमें हेल्दी रखेगा और हमें एनर्जेटिक रखेगा। मुझे किसी भी पर्टिकुलर ना रिलीजन से फर्क पड़ता है और मुझे ना किसी के खाने की चॉइसेस से फर्क पड़ता है। हाँ, साइंस की बात जो करना मेरी ड्यूटी है बतौर डॉक्टर की आपको बताने का, जो खाना नेचर से जुड़ा हो, जो खाना खेत से या पेड़ से या जहां से पौधे से या कुछ चीजें जो अंडरग्राउंड आती हैं, वो खाना उन खेत से और हमारी टेबल तक आने का जितना कम से कम ड्यूरेशन होगा, कि अगर हम बॉम्बे बैठे, नासिक में खेत हैं, नासिक में सब्जियां उगती हैं, वहां से आती हैं, नासिक से या पहुंचने में 4 घंटे लगते हैं, अगर वो खाना कल शाम को पेड़ से निकाला गया और आज सुबह हमारे हमको हमारे घर में पहुंच गया, वो खाना फ्रेश है क्योंकि उसमें वाटर एंड अदर न्यूट्रिएंट्स फ्रेश है, इसलिए वो खाना हमें नरिशिंग लगेगा। अगर वो खाना देर की है पहुंचने में तो वो खाने में नरिशमेंट कम होगा, उस खाने में एनर्जी कम होगी। तो पहली बात तो ये कि जो खाना जितना फ्रेश होगा वो खाना उतना हमें एनर्जी देगा। दूसरी बात, जो खाना नेचर ने बनाया है वो उसने सेमी डाइजेस्ट करके बनाया है, वो खाना हमारे सिस्टम को, हमारी बॉबल्स को, हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम को इजीली पास हो जाता है। आप कभी फार ईस्ट गए हो, जापान या चाइना या थाईलैंड या मलेशिया या सिंगापुर, तो आप गौर से देखिए कि वहां लोग खाना क्या खाते हैं। वो लोग खाने का मेजर कंपोनेंट उनका वेजिटेबल्स होता है, उनके खाने की बिग बॉल में 70% वाटर होता है और वो खाना हर 2-2.5 घंटे पर खाते हैं। हाँ, ये बात भी आपको यही बता देना जरूरी है, हमारे खाने की जो परंपराएं, हमारे खाने की जो रीति रिवाज रहे हैं, उसमें रहा है कि दिन में 2 बार खाना खाना है, और जब 2 बार खाना खाना है तो कुछ लोग कहते हैं दबा के खाना है क्योंकि बाद में 4-5 घंटे नहीं खाना है। ये बातें शायद पहले सही थी, पहले के लिए सही थी, खाने के लिए पहले सुविधाएं कम थी या खाने की उपलब्धि कम थी चीजों की, आज ऐसा नहीं। आज हम सब लोग, ऑलमोस्ट काफी लोग के पास खाने के बहुत सारे पदार्थ हैं, ऐसा नहीं है कि हमें खाना 4 घंटे तक नहीं मिलेगा, 6 घंटे तक नहीं मिलेगा, हम सब लोग कुछ ना कुछ खा सकते हैं। तो खाने के बारे में जो सवाल है उसका जवाब आप लोगों को जानना जरूरी है, क्योंकि एक और सवाल प्रेम नागपुर ने भी खाने के बारे में पूछा है, उसको जवाब देना जरूरी है। अगर आप चाहते हैं एनर्जेटिक रहें पूरा दिन, अगर आप चाहते हैं, आप बिजनेस मैन हैं, आप इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आप डॉक्टर हैं, आप इंजीनियर हैं, आप ऑफिस में काम करते हैं, पूरा दिन इंजीनियर, पूरे दिन आप चाहते हैं कि एनर्जी रहे, तो अपने खाने को इतना एक साथ खाने की बजाय उसे इतना कर दीजिए, यानी कि एक वक्त में आप उतना ही खाना खाइए जितना आपकी मुट्ठी में आ सके। आप अपने हाथ की मुट्ठी को चाहे बड़ा करें छोटा करें, मुट्ठी मुट्ठी रहेगी ना, आप एक वक्त में इतना खाना खाइए जो आपकी मुट्ठी में आ सके, 2 घंटे के बाद खा लीजिए, फिर 2 घंटे के बाद खा लीजिए, यानी दिन भर में जो एक प्रोग्राम कहा जाता है कि 3 मील से लेकर ब्रेकफास्ट है, लंच है, डिनर है, जरूरी थोड़ी है कि हम लोग 3 बार ही करें, हम उसको 6 बार कर दें, हम उसे 6 बार कर दें, 7 बार कर दें, हम उसकी क्वांटिटी को कम कर दें। जिस दिन आपने ये अप्लाई कर लिया और अगर आपने 15-20 दिन ये कर लिया कि हम 3 बार खाने की बजाय 6 बार खाएंगे, उसी खाने की क्वांटिटी को हम 6 बार डिवाइड कर देंगे, आपके अंदर एनर्जी का लेवल 20% 30% बढ़ेगा। ट्राई करते देखिए, बहुत सिंपल है, मैं जो बोलता हूँ उससे पहले मैं खुद ट्राई करता हूँ, मेरी एक अच्छी सी हैबिट है कि जो भी मैं बोलता हूँ उसको पहले काफी महीनों तक मैं उसका एक्सपेरिमेंट कर लेता हूँ, ये बात सिर्फ बोलने के लिए है, ये बात प्रैक्टिकली इफेक्टिव है, ये प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेबल है,
तभी मैं उसको बोलने की कोशिश करता हूँ। अगला सवाल पूछा गया है कि पॉपुलरली प्रमोटेड प्रोडक्ट्स जितने भी हैं, उन्होंने कंपनी का नाम भी दिया है, बिस्किट का जो हम सबके बारे में कितने पॉपुलर है, या बहुत सारे ड्रिंक हैं जो कहती है इंस्टेंट एनर्जी देंगी। एक तो इसमें एक तरह की हिप्नोसिस होती है, आपको मालूम है पूरी एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री किस पर काम करती है, साइकोलॉजी। जब एक चीज आपको बार बार बताई जाती है, अगर मैं आपको बार बार बताऊं कि मेरी शक्ल को साइकिल से मिलती है और मैं 10 साल से आपको बताऊँ रोज, तो आपको कन्वे सुनाएंगे हाँ थोड़ी थोड़ी उस एक्ट्रेस से मिलती है। तो मैंने क्या कि आपको 10 साल से दिन भर में 50 बार बोल के आपको हिप्नोटाइज कर दिया कि मेरी शक्ल को सेंटर से, तो ये एक हिप्नोसिस हुई। तो ऐसे ही एडवर्टाइजिंग एजेंसी जो होती है वो एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की ब्रांडिंग करती है, ये प्रोडक्ट एनर्जी, ये ड्रिंक इंस्टेंट एनर्जी, और उसकी मार्केटिंग की जाती है, होर्डिंग्स हैं, पेपर में एड हैं, मॉडल्स हैं, सेलिब्रिटी हैं जो उसको एंड्यूस करते हैं, वो सेलिब्रिटी जो करोड़ों रुपए चार्ज करते हैं वो इंड्यूस करते हैं कि ये वाला लीजिए तो आपको ये होगा। और हम सब लोग सिंपल इनोसेंट बेचारे गलेबल लोग, हम उस चीज को मान लेते हैं और हमें लगता है कि जो हमने 75 रुपए की या 90 रुपए की कोई बॉटल ली है उसको लिखा है कि एनर्जी देंगे तो एनर्जी तो आएगी, तो कोई पूछेगा कैसे लगा, हाँ हाँ बहुत एनर्जी, तो हमको उम्मीद होती है कि हम ये वाला बिस्किट खाएंगे तो हमें एनर्जी जरूर आएगी। सभी बिस्किट मोरलेस बराबर होते हैं, सभी ड्रिंक मोरलेस बराबर होते हैं, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि हमें उसको लेके एनर्जी जाएगी, तभी तो वो लोग इतने करोड़ रुपए खर्च करते हैं मार्केटिंग के लिए। तो आप उनका बिजनेस चला रहे हैं, वो भी खुश है, आप भी खुश हैं। अगर आप चाहते हैं कि उनका बिजनेस ज्यादा इंपॉर्टेंट है बजाय आपकी हेल्थ के, तो आप अपनी लाइफ पूरी भी कर सकते हैं। आशिक खान ने पूछा है कि एक आदमी दिन भर में 2000 से 2500 कैलोरी बर्न करता है, तो डॉक्टर्स लोग जो हैं ये क्यों कहते हैं कि 2000 कैलोरी दिन भर में दी जाए तो कम होगी। हकीकत ये कि आदमी जो है उसका कैलोरी कंजम्पशन प्रेफरेबली या बाय लार्ज 2000 कैलोरी की 2500 कैलोरी के बीच का होता है, लेकिन हम में से कितने लोग ये बात मानने को तैयार हैं कि अक्सर हमारा फूड 3000 कैलोरी है, 3500 कैलोरी है। हम लोग कभी भी स्नैक्स खाने को तैयार हैं, हम लोग कभी भी आइसक्रीम खाने को तैयार हैं, हम लोग कभी मिठाई के एक नहीं दो पीस लेने को तैयार हैं, दो नहीं तीन पीस लेने को तैयार हैं। तो हमारा जो बॉडी को इनफ्लो है, हमारे बॉडी को जो लोड कर रहे हैं वो शायद हर दिन हम 500, 600, 700, 800 कैलोरी ज्यादा लोड कर रहे हैं, यानी कि महीने में कितना हो गया, अगर आपने 30 डेज माना तो आपने 500 कैलोरी लोड मान लिया, एवरी डे का ज्यादा मान लिया, तो महीने में 500 कैलोरी के हिसाब से आपने 30 दिन में आपने 500 कैलोरी के हिसाब से 15,000 कैलोरी आपने ऐड की। और अगर मुझे सही याद है तो आपका हर 500 कैलोरी के पीछे एक पाउंड, नहीं यार उसकी फिगर मुझे इतनी ऑफन याद नहीं आ रही, मगर एक रेशियो है कि आप इतनी एनर्जी के पीछे आपका वजन इतना बढ़ेगा, एक पाउंड या हाफ किलो बढ़ जाएगा। तो अगर आप रोज 500 कैलोरी ऐड कर रहे हैं तो आप हर महीने अपने बॉडी को 1.5 किलो 2 किलो वजन बढ़ाने की रिस्क ले रहे हैं, और जहां आप 1.5 किलो 2 किलो वजन बढ़ाने की रिस्क ले रहे हैं वहां अपनी बॉडी को हैवी कर रहे हैं, हैवी कर रहे हैं यानी कि स्लो कर रहे हैं, स्लो कर रहे हैं तो आपकी बॉडी की सारी एक्टिविटी स्लो हो रही है, सारी एक्टिविटी स्लो हो रही है तो आप थके हुए, आपको नींद आती है, आप यौन करते हैं ऑफिस में। देखा नहीं काफी लोग ऑफिस की चेयर में बैठ के भी यौन करते हैं क्योंकि वो दबा के खाना खाते हैं, क्योंकि वो हैवी खाना खाते हैं। देखा नहीं लंच खाने में 15 मिनट लगता है लेकिन वो खाना खा के फिर सोते भी हैं और खाना भी हैवी खाते हैं। तो अक्सर सरकारी ऑफिसर भी खाते आता था, काफी लोग चेयर वहां पर जो है आराम ज्यादा करते थे, काम कम करते थे। Let's move to the next question. काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ रहे हैं, हमें खुशी इस बात की कि आप लोग बड़े इंटरेस्ट से इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, और हमें ये ताज्जुब हुआ कि बॉम्बे के बाहर के काफी लोग इस प्रोग्राम से लॉग इन है, उनके कुछ क्वेश्चन मैंने देखे अभी सूरत के देखे। ये बेंगलोर से के लिए सवाल पूछ रहे हैं कि वॉट आर सोर्स ऑफ एनर्जी, आई थिंक आपने शुरू की बात मेरी सुनी होगी जब मैंने प्रोग्राम की शुरू किया था, वॉट आर सोर्स ऑफ एनर्जी। सोर्स ऑफ एनर्जी पॉपुलर तो फूड है, मगर और भी ये जो सन है ना बाहर, ये सबसे बड़ा सोर्स ऑफ एनर्जी, क्योंकि आप जो फूड में एनर्जी खा रहे हैं आपको फूड से जो एनर्जी मिल रही है वो आई कहां से हो रही है, सन से आई, सन नहीं तो प्लांट्स को क्लोरोफिल, क्लोरोफिल में उसके जरिए ग्रीनरी, ग्रीन वेजिटेबल, तो सन ने सारे प्लांट्स को नर्चर किया, एनर्जाइज किया, हमने उन प्लांट्स को सब्जी बना के और तरीके से हमने खाया, हमें एनर्जी मिल रही है। तो सन इज वन ऑफ द बिगेस्ट नोन सोर्स ऑफ एनर्जी। हम लोग कितने
ज्ञानी हैं आज की दुनिया में कि हमारे अस्तित्व का सबसे बड़ा सोर्स ऑफ एनर्जी जो पूरे ब्रह्मांड को एनर्जी नॉनस्टॉप सप्लाई करता है, पूरे ब्रह्मांड को, हम उससे कितने वंचित हैं। हम लोग बंद कमरों में लाइट जलाकर एयर कंडीशन चला के सीखते हैं, हम लोग काम करते हैं। ये नया सिस्टम है, नया फैशन है, क्योंकि बाहर बारिश भी होती है, बाहर कई बार गर्द भी होती है, बाहर धूल भी होती है, बाहर शोर भी होता है क्योंकि ट्रैफिक पड़ गया है, बाहर पॉल्यूशन भी होता है, तो उससे हमें बचना है। हम चाहते हैं हमारा अंदर का एटमोसफियर बिल्कुल एक सार रहे, तो हमें एयर कंडीशन लगाना पड़ता है, एयर कंडीशन लगाना पड़ता है तो हमें फिर बाद में कर्टेन लगाने पड़ते हैं, तो उसकी वजह से हम सन से डिप्राइव होते हैं। आप हमारे भी कितने सारे लोग आजकल बीमार पड़ते हैं विटामिन डी की कमी होने की वजह से, क्यों? सिर्फ एक विटामिन डी की कमी होने की वजह से बहुत सारी बीमारियां होती हैं, और बहुत सारी बीमारियों के लिए लोग इलाज कराते हैं, वो कभी ये जानने की, समझने की और प्रैक्टिस करने की कोशिश नहीं करते कि आधा घंटा हम सबको, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, मैं भी कोशिश करता हूँ जब हो सके मेरे से, हालांकि मैं आपको ये भी एक्ट करूंगा जितना मैं चाहता हूँ उतना कर नहीं पाता बहुत सारी रीजन की वजह से, आप भी मेरी तरह हैं, लेकिन अगर हम आधा घंटा सन के सामने रहें और सन से एक्सपोज हों, चाहे वो मॉर्निंग वॉक के टाइम पर हो, चाहे दिन में हो, चाहे लंच पोस्ट लंच हम वॉक के लिए निकले, लेकिन सन के साथ हमारा विषय हो, वो अनदर सोर्स ऑफ एनर्जी है। ऐसे ही एयर का है जो सवाल आपने पूछा है बैकग्राउंड से कि भाई और सोर्स क्या है एयर का, भी तो एयर भी तो वही एनर्जी है। आज आप जो मोबाइल पर बात कर रहे हैं, आप जो फेसबुक पर बात कर रहे हैं, कहीं भी बैठे हुए, ये कौन सी एनर्जी कनेक्ट कर रही है मुझे और आपको? एक इथेरियल मीडियम है ना, उसमें एक एनर्जी है ना, जहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहीं से कहीं पास हो रही है, एयर में भी एनर्जी है। हम लोग एयर्स को भी हम कहते हैं हम अपनी एयर कंडीशन करेंगे, हम बाहर की एयर से हमारा लेना देना नहीं, ठीक है, काम करने के लिए जरूरी है, हम भी करते हैं, कभी कभी तो बाहर की एयर यूज करें। मैं जब कार शुरू करता हूँ तो मैं शुरू के 5 मिनट ग्लास नीचे करके फ्रेश एयर आ देता हूँ, वो फ्रेश एयर मुझे बड़ी अच्छी लगती है क्योंकि वो नेचुरल फ्रेश एयर, उसके बाद बढ़िया वैसे चला लेंगे, तो 5-10-15-20 मिनट कभी फ्रेश एयर को इंजॉय करिए जब मौका मिले, जहाँ मौका मिले। एक और इंटरेस्टिंग सवाल सामने आ रहा है, डू सर्टेन पीपल गेन आवर एनर्जी? यस, वेरी गुड क्वेश्चन यू आस्क अबाउट। कुछ लोग नेगेटिव एनर्जी में ही जीते हैं, उनके अंदर नेगेटिव डेफिसिट है, क्योंकि वो इतना सोचते हैं, इतना परेशान रहते हैं, इतने फिकर करते हैं कि उनके अंदर वो एनर्जी वैम्पायर्स है, वो एनर्जी लीडर है। अब आपको पता है मेरा प्रोफेशन क्या है, साइकियाट्री है, मैं सुबह से शाम तक पेशेंट देखता हूँ जो कि अलग अलग तरह की तकलीफ के होते हैं, मैरिज की रिलेटेड प्रॉब्लम्स के होते हैं, या उनके विचारों के अर्बन वाइफ के झगड़े होते हैं, तो कितने सारे लोग लो एनर्जी में आते हैं, नेगेटिव एनर्जी में आते हैं, और अगर हम अपने को नहीं संभालेंगे तो हमारी एनर्जी का छोटा छोटा टुकड़ा ले जाते हैं। तो अगर मैं मान लीजिए कि 100 यूनिट एनर्जी लेके बैठा हूँ और ये लोग जो एनर्जी ड्रेनर हैं, तो ये मेरी शाम तक आते आते एनर्जी थोड़ी 5% रह जाएगी, मैं बिल्कुल ऐसा नजर आऊंगा, लेकिन नहीं, हम चाहें तो रोक सकते हैं। तो आपकी दुनिया में, जैसे मेरी दुनिया की बात मैंने कही, आपकी दुनिया में ज्यादातर लोग एनर्जी ड्रेनर हैं, ये आपके ऊपर है कि आप उनको कैसे मैनेज करेंगे। हाँ, आपको ये भी सीखना है कि उसी दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो एनर्जी ड्रेनर नहीं है, एनर्जी का सरप्लस लेके बैठे हैं, एनर्जी अबंडेंस में है, और आप उनसे जुड़ के, उनसे बात करके, उनको एसएमएस करके, उनका एसएमएस पढ़ के, उनको कभी एक मिनट बात करके, कभी उनके बारे में याद करके, आप अपने आप को एनर्जाइज कर सकते हैं। आपको कुछ मेमोरीज याद है, चाहे अपने फादर की है, मदर की है, चाहे अपनी गर्लफ्रेंड की है, चाहे अपनी वाइफ की है, चाहे अपने हस्बैंड की है, आप उसको याद करके अपने आप को एनर्जाइज कर सकते हैं। कई बार मेमोरी भी हमें एनर्जाइज करती है। तो डिस्पाइट द फैक्ट दैट आर सो मेनी एनर्जी लीडर, येट वी कैन हेल्प आवरसेल्फ आउट। आर देयर सम इजी एंड इफेक्टिव वे टू फील एनर्जेटिक? यस, वेरी सिंपल। जो आप सुन रहे हैं, जो आप पूछ रहे हैं, जो आप जान रहे हैं, उसको जान रहे मतलब चाहिए, करिएगा। चूंकि मैं इस समय कैमरे के सामने हूं तो मैं करके नहीं दिखा सकता, मैं अपनी वर्कशॉप में करके कई बार दिखाता हूँ। आप जहां बैठे खड़े हो जाइए, खड़े होकर वहीं पर 2 मिनट जॉगिंग कर लीजिए, स्पॉट जॉगिंग। मैं यहाँ करूंगा तो एक कार्टून बन जाऊंगा क्योंकि कैमरा जाएगा सब कुछ, लेकिन वर्कशॉप में हम करते हैं, करके दिखाते हैं। आप 2 मिनट वहीं खड़े होकर जॉगिंग कर लीजिए, 2 मिनट के बाद देखिए आपके पास एनर्जी होगी। आप जहां बैठे हैं वहीं खड़े होकर स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कर लीजिए, सिंपल एक्सरसाइज होती है। आप इसको बहुत धीरे धीरे यहाँ लाइए, वापस पीछे ले जाइए, ऐसे आप इसको यहाँ ले जाइए, फिर धीरे वापस लाइए, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है। आप इससे क्या कर रहे हैं, आपके लंग की कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं, ज्यादा ऑक्सीजन अंदर ले रहे हैं, आपकी मसल जो टायर हो गई थी
स्टैग्नेंट हो गई थी, काफी जगह ब्लड रुक गया था स्टैग्नेंट का, आप उसको फ्लो में ला रहे हैं, आप अपने अंदर एनर्जी का फ्लो बना रहे हैं। एक और बात इस बात पर इंटरेस्टिंग है जो आपको बताना जरूरी है, शायद आपको इस बारे में थोड़ा सा पता होगा, ज्यादातर बीमारियां शरीर की भी और मन की और साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर की, वो एनर्जी के फ्लो रुकावट की वजह से ही होती है। आपने ये तो सुना है हार्ट ब्लॉक सुना है, आपने ये तो सुना है कि ब्रेन के स्ट्रोक होते हैं, आपने सुना है वेरिकुल वेन्स होती है, ये तो बहुत कोर्स लेवल पर है, ग्रॉस लेवल पर है। बहुत सारी बीमारियां आपकी एंजाइटी, आपका डिप्रेशन, आपका हेडेक, आपका जितनी बहुत सारी बीमारियों के नाम आपने सुने ना, उन सब में कहीं ना कहीं आपने अनजाने में अनकॉन्शियस वे में अनचाहे रूप में अपने शरीर में एनर्जी के फ्लो में रुकावट आने दी है, आपको पता भी नहीं कब और कैसे। और वो रुकावट जो एनर्जी के फ्लो में है वो आपकी बीमारियों का मूल कारण है जड़ में, और जैसे आपने उसको आने दिया है वैसे आप नई समझ के साथ, नई जानकारी नई सोच के साथ, और उस नई जानकारी सोच कर अप्लाई करने के साथ आप उस ब्लॉक्स को हटा भी सकते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट यू हैव आस्क्ड मी द क्वेश्चन, आई एम डिलाइटेड यू हैव आस्क्ड सो मेनी क्वेश्चन, आई कुडंट आंसर ऑल द क्वेश्चन, वी विल एड्रेस देम इन आवर नेक्स्ट सेशन आल्सो, बट आई एम श्योर दैट यू हैव गॉट सर्टेन गुड पॉइंट्स एंड यू वुड मेक इट अ पॉइंट टू अप्लाई देम इन योर लाइफ एंड मोस्ट ऑफ द थॉट्स टू योर वाइफ और योर हस्बैंड और योर चिल्ड्रन और योर नेबर्स और योर कलीग्स व्हेयरएवर दे ऑल वुड बी एनर्जाइज्ड थ्रू यू। So have a good smile. Let only your not face a smile, let your body smile with energy, and let every moment of your life be full of energy, which is easily possible, easily implementable. Whenever you want to ask questions, you can ask questions through this medium and our next session also. Have a great life.